बस लूज छोड़िए। ये वाला दर्द हो रहा है? हाँ हाँ। इधर इधर भी दोनों यहाँ हाँ हाँ हो रहा है। ये बता रहे हैं इधर हाँ हाँ इधर हाँ ये ठीक। यहाँ से ये और ऐसे इधर को। इधर से ये वाला कम है, ये वाला ज़्यादा बता रहे हैं। हाँ हाँ ये वाला यहाँ से लेकिन ये इससे बल पड़ता है तो इधर भी होता है। इधर वाले में भी होता है। हाँ चलो मतलब दोनों में ही है, इसमें ज़्यादा है। एक बार गहरी सांस लो, लो, छोड़ो, एक बार और लो, रिलैक्स, छोड़िए, बस आ जाओ, आओ और आओ, बस इसको ये वाला पैर सीधा कर लो, इसको थोड़ा ऐसे रखो बस। हाँ आप अंदर नहीं आइए अब, ये हाथ दो मुझे, ये दो, इसे पकड़ो यहाँ, लूज रखना, गहरी सांस लो, छोड़ो, एक बार टेक अ डीप ब्रीथ, एक्सहेल, छोड़िए, रिलैक्स, यही है, बस उल्टा लेटो, यही था ना, इसी कूले पे, ठीक, रिलैक्स, हो गया। लूज रहो, इसको भी बस पैर सीधा करो, ऐसे ही, ऐसे ही रहना, गहरी सांस लो, छोड़ो, ये T12 L1 को पैल्पेट किया और इधर L5 S1 L4 को पैल्पेट किया, गहरी सांस लो, छोड़ो और ये एडजस्टमेंट किया, थोड़ा सा इधर, बस बस थोड़ा सा इधर को आना है, बस नहीं अंदर नहीं, थोड़ा सा बाहर, बस ऐसे रहना, ठीक है, रिलैक्स रखना, स्ट्रेट बैठना, ठीक, बस ठीक, छोड़ो, हो गया हो गया हो गया, धीरे, बस बस ठीक, सामने देखो, ये वाला पेन हो रहा है? बस बस सर के पीछे ऐसे हाथ रखो, फिंगर लॉक करके, चूड़ियों होकर, थोड़ा पीछे आओ और बस लूज रखना रीढ़ को, गहरी सांस लो, छोड़ो, एक बार और, छोड़ो, रिलैक्स, बस लूज छोड़िए, बस आपने तो वही छोड़ दिए, ऐसे बस हो गया एडजस्ट, बस ये वाला पैर आपका छोटा हो रहा है थोड़ा, हाँ थोड़ा लूज छोड़ो पैर, हाँ बस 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 लूज छोड़ो, हो गया, टाइट मत रखो जॉइंट को, छोटा आ रहा है आपका,
तो बैठना मैम, बस। ऐसे, हाँ, उंगली छोड़िए, बस नीचे करो, केवल आप पकड़े रहो, बस। ये वाला अब मेरे को ये वाला रोको, ये वाला हाथ उधर रखो।